हेलो फ्रेंड्स, ज्ञान स्टूडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे। दोस्तों, यदि आप मेरे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो नीचे दिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए एक और आयुर्वेदिक उपाय लेकर आई हूँ, जो कि है आपकी खांसी की समस्या के लिए। यदि किसी व्यक्ति को सर्दी की वजह से खांसी आती है तो फिर आप उसमें जीरे का प्रयोग कर सकते हैं। यह बहुत ही फायदेमंद होता है। दोस्तों, आपको इसका प्रयोग कैसे करना है? 1 चम्मच जीरा और 1 चम्मच सौंफ पीसकर आधा चम्मच शहद मिलाकर खाने से खांसी ठीक हो जाती है। ऐसी आप 3 खुराक नित्य लें, यानी कि दिन में आपको ऐसी 3 खुराक लेनी है। इससे आपको खांसी की समस्या में बहुत ही जल्दी आराम देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों, यह थी छोटी सी जानकारी। उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आई होगी। यदि यह जानकारी आपको पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए, ताकि इसी तरह के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास तक पहुँच सके।